दूध और केले खाने से वजन नहीं बढ़ता। अगर 15 दिन में 20 किलो वजन बढ़ाना चाहते हो तो सबसे पहले थोड़ा सा बादाम, थोड़ा सा काजू और 4 से 5 खजूर में 1 गिलास के करीब दूध डाल देना है। अब आपको एक केले को इस तरीके से काटकर मिक्सर जार में डाल देना है। फिर आपको वो ड्राई फ्रूट्स और दूध को डाल देना है। अब इसको ग्राइंड करके आपको मिल्क शेक बना लेना है और ऊपर से थोड़ा सा हनी डालकर आपको लगातार 15 दिन तक पीना है। अगर इसे आप लगातार पी लेते हो तो 15 दिन में आपका 5 से 6 किलो वजन बढ़ जाएगा। तो अब देरी मत करो, आज ही बनाकर पियो और इस वीडियो को अपने सूखे पतले दोस्तों को शेयर करो और हमें फॉलो करो।